बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वर्स। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज बुध का दिन है और 4 दिसंबर है। डियर वाजद चैनल पर आप मौजूद हैं। आज आपके साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट शेयर करूंगा जिसमें जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर इरिगेशन डिपार्टमेंट और जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की टाइपिंग टेस्ट कब होने जा रहे हैं, ये तमाम डिटेल आपके साथ शेयर करूंगा। और इसके अलावा बाकी भी जितने टाइपिंग टेस्ट रहते हैं, जितनी भी जॉब्स के टाइपिंग टेस्ट होने वाले हैं, वो कब होने जा रहे हैं, उसके हवाले से भी डिटेल के साथ बात करेंगे। इसके अलावा जो कैनाल पटवारी के रिजल्ट पेंडिंग में हैं, उनके हवाले से भी डिस्कशन करेंगे। और आपको जो है ये भी बताएंगे कि आपने अपनी टाइपिंग को अब किस तरह से तेज़ करना है। ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह इस वीडियो में आपको मिलेंगी। और जो लोग चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इस पर इंशाल्लाह हम आगे इंटरव्यू के लिए वीडियोस भी बनाएंगे कि इंटरव्यू में जो क्वेश्चन पूछे जाएंगे या डिपार्टमेंटल, वो सारी चीज़ें आपके साथ इसी चैनल पर शेयर करेंगे। इसके लिए इसलिए तमाम लोग जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि जब तक आपकी जॉब नहीं हो जाती हम आपको इसी तरह इंफॉर्मेशन भी प्रोवाइड करेंगे और इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि आपको डाटा भी यहाँ पे प्रोवाइड किया जाए। तो आज बात करते हैं कि क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट परेशान हैं कि मतलब 1 मंथ हो गया रिज़ल्ट आए को, रिटर्न रिज़ल्ट को, लेकिन अभी तक जो है वो टाइपिंग टेस्ट के हवाले से कोई भी अपडेट नहीं है। वो मैं आपको आगे चल के बताऊंगा कि जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट का है वो टाइपिंग टेस्ट जो है वो कब होने जा रहा है और इरिगेशन डिपार्टमेंट का। लेकिन उससे पहले मैं बता दूं कि ये जो कनाल पटवारी के रिज़ल्ट कुछ पेंडिंग में पड़े हैं, तो उसमें जो है इशू आ रहा है, वो मैंने बाकायदा पता भी करवाया है उसका। तो ये कब तक रिजॉल्व हो जाएगा, तो उन्होंने यही कहा है कि ये मामला जो है ना ये अदालत में चल रहा है। तो इसमें ये है कि जो फैसला है वो तो पीपीएससी के हक में ही आएगा, क्योंकि माइनॉरिटी के जो लोग हैं ना, दूसरे वो डिपार्टमेंट के लोग, एम्प्लॉय चिल्ड्रन कोटा जो है ना, वो ये उन्होंने रिट किया है कि जो हमारी सीटें हैं ना वो आप खाली छोड़ दें, उन पे आप ओपन पे भर्ती ना करें। तो इस वजह से उन्होंने रिट की है। तो वो केस चल रहा है, अभी उस केस का फैसला नहीं आया, लेकिन वो मैंने बात की है तो उन्होंने यही कहा है कि जो फैसला आएगा ना वो पीपीएससी के ही हक में आएगा, क्योंकि पीपीएससी की ये पॉलिसी है कि अगर डिपार्टमेंट की सीटें खाली रह जाएं तो वहाँ पे ओपन मेरिट पे लोग उठा लिए जाते हैं। अब बाकी जितने भी सर्कल हैं उनमें यही पॉलिसी जो है वो चली है, इस पॉलिसी पे अमल किया गया है और लोग वो भर्ती भी हो गए हैं और जॉब पे भी चले गए हैं। तो इसलिए बहावलपुर रीजन जो है यहाँ पे भी ऐसे ही होगा। बहावलपुर डिस्ट्रिक्ट के जो पेंडिंग में रिजल्ट पड़ा है वो फैसला उनके हक में आएगा पीपीएससी के, मतलब वो ओपन पे ही सीटें जाएंगी, ना कि वो पेंडिंग में छोड़ दी जाएंगी। तो इसलिए वो क्या जो मैंने पूछा तो उन्होंने यही कहा कि वो आ जाएगा फैसला। अब ये है कि वो जनवरी या फरवरी में कभी भी फैसला आ जाएगा, तो इसके लिए आप परेशान ना हो। इंशाल्लाह जो सिलेक्ट हैं वो सिलेक्ट ही हैं, उनकी जॉब हो जाएगी। बस ये है कि वो फैसला अभी जो है पेंडिंग में पड़ा है, तो वो जैसे ही फैसला आता है वो अपडेट भी आपको इसी चैनल पर मिल जाएगी। आगे बात करते हैं कि जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर के जो टाइपिंग टेस्ट हैं, इरिगेशन डिपार्टमेंट हो गया या इसी तरह ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट, अब इसको 1 मंथ से ऊपर टाइम होने वाला है रिजल्ट आए को। तो अभी तक इसकी डेट क्यों नहीं आई, उसकी क्या वजह है, उसमें ये भी मैंने पता करवाया है। तो इसका यही है कि आपका इसी मंथ में जो है वो डेट्स आनी शुरू हो जाएंगी। इसी मंथ में आपका जो लाहौर सरगोदा रीजन हो गया उनका अभी जो है वो किसी भी दिन जो है इसी मंथ में आपका वो शेड्यूल हो जाएगा प्लानर पे, आपको जो है वो भी अपडेट यहाँ पे मिल जाएगी। लेकिन ये स्टेप बाय स्टेप होगा और ये टाइपिंग कम से कम 1 मंथ जो है वो कंटिन्यू रहेगी, क्योंकि इसमें प्रोसीजर कुछ इस तरह से होता है। वो भी मैं आपको डिटेल के साथ बता देता हूँ कि टाइपिंग किस तरह से बुलाते हैं लोगों को। डेली बेस पे 50 से 60 लोगों को बुलाया जाता है और कुछ लोगों का 9 बजे होता है, कुछ का आगे 11 बजे हो जाता है, फिर 12 बजे, फिर 2 बजे। इस तरह से ना 2-3 बैच होते हैं, हर बैच में जो है 20-25 स्टूडेंट बुलाए जाते हैं, 20-22 होते हैं इतने ही। तो वो बैच एक निकल जाता है, फिर दूसरा, फिर तीसरा, इस तरह दिन में ना 3 से 4 बैच होते हैं। तो इस तरह आप आइडिया लगा लें। तो ये पहले इस तरह एक डिस्ट्रिक्ट को एक डिवीजन का करेंगे, फिर दूसरे का, फिर तीसरे का, इस तरह से डिस्ट्रिक्ट वाइज है तो डिस्ट्रिक्ट वाइज होगा, डिवीजन वाइज है तो डिवीजन वाइज, क्योंकि जो इरिगेशन डिपार्टमेंट में जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर है वो आपका डिवीजन वाइज है। तो इसलिए पहले डिवीजन जो है लाहौर का होगा, जब वो ख़त्म हो जाएगा तो फिर सरगोदा का स्टार्ट होगा। फिर जैसे जैसे रिजल्ट आए वो आप खुद चेक कर लें कि आपका जो है वो जो स्टार्ट में है उनका पहले आ जाएगा, जो लेट हैं बाद में तो उनका बाद में आएगा।
तो इस तरतीब के साथ आएगा। 5 मिनट का जो है वो टाइपिंग टेस्ट लिया जाता है, वहाँ पे टाइपिंग मास्टर पे ही टेस्ट लिया जाता है। तो इसलिए आपकी जो नेट स्पीड है वो देखी जाती है, ना कि ग्रॉस स्पीड। नेट स्पीड आपकी देखी जाती है, उस पर आपने फोकस करना है कि आपकी नेट स्पीड कितनी आ रही है। 30 की स्पीड चाहिए। जो बंदा 30 की स्पीड निकाल लेगा वो आगे इंटरव्यू के लिए क्वालिफाई कर जाएगा। इस तरह ये जो आपका प्रोसीजर होगा। अब जो ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट है उसकी टाइपिंग के हवाले से अगर बात करें तो वहाँ पे 40 वर्ड पर मिनट की टाइपिंग रिक्वायर्ड है। और ये जो टाइपिंग टेस्ट है आपका इस मंथ में नहीं होने जा रहा। ये आपका जो ट्रांसपोर्ट वाले हैं उनका जनवरी में डेट्स आएंगी। जनवरी में टेस्ट स्टार्ट होगा और आगे फर्दर जो है वो भी 1 मंथ कंटिन्यू रहेगा। जब आप टाइपिंग दे के आ जाते हो तो टाइपिंग देने के तकरीबन 25 से 30 दिन के बाद जो है वो आपका रिजल्ट आता है। 20 से 25 दिन लग जाते हैं, कम से कम बता रहा हूँ मैं, कि जब आप टाइपिंग देते हो तो 20 से 25 दिन के बाद आपका टाइपिंग का रिजल्ट आता है। इंटरव्यू के लिए जो शॉर्ट लिस्ट हो जाते हैं उनका जो है लिस्ट लग जाती है, उनको मैसेजेस भी आते हैं फर्दर आगे इंटरव्यू के कि उनका इंटरव्यू कब है, और उनकी लिस्ट लग जाती है। अब जो टाइपिंग में फेल हो जाएंगे तो उनकी फिर डीएमसी शो हो जाएगी, वहाँ पे उनका जो मार्क्स भी शो हो जाएंगे। लेकिन जो लोग पास हो जाएंगे टाइपिंग टेस्ट में उनकी डीएमसी शो नहीं होगी, वो आगे फर्दर जो है इंटरव्यू देंगे। इंटरव्यू देने के बाद फिर तमाम लोगों की जो उस लिस्ट में होंगे, टाइपिंग टेस्ट पास होने के बाद जो लिस्ट लगेगी उसमें जितने भी लोग होंगे उनकी जो डीएमसी है वो फाइनल सिलेक्शन के बाद शो हो जाएगी प्लानर पे। तो वो अपने मार्क्स तब चेक कर सकते हैं। इंटरव्यू आपका 100 नंबर का होता है और इसी तरह 25 मार्क्स की जो है आपकी टाइपिंग होती है और 50 नंबर का आपका रिटन टेस्ट होता है। अब बात करते हैं प्रोफिशेंसी की। तो प्रोफिशेंसी टेस्ट जो है वो जूनियर कंप्यूटर ऑपरेटर इरिगेशन डिपार्टमेंट में नहीं होने वाला। वहाँ पे जो है प्रोफिशेंसी टेस्ट नहीं होगा, ओनली आपकी टाइपिंग होगी और फर्दर आगे इंटरव्यू होगा। इसके लिए आपको कोई नोट्स वगैरह चाहिए हो तो वो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं, पैराग्राफ, वो सारी चीज़ें आप हमसे बाय कर सकते हैं। इसके अलावा जो है आगे जितने ये स्टेनोग्राफर के हैं या दूसरे जितने भी जूनियर क्लर्क के हैं टाइपिंग टेस्ट, तो वो भी इंशाल्लाह इसी मंथ में शेड्यूल हो जाएंगे। ये जैसे जैसे शेड्यूल होंगे इंशाल्लाह आपको इसी चैनल पर अपडेट मिलती रहेगी। अब टाइपिंग स्पीड के हवाले से मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि जिनकी टाइपिंग स्लो है या स्टक हो गई है ना, उनको चाहिए कि वो पैराग्राफ ऐड करें, नए नए पैराग्राफ वहाँ पे प्रैक्टिस करें। क्योंकि आप जो है ना जब टाइपिंग मास्टर पे बार बार करते हैं ना एक ही पैराग्राफ पे, तो वहाँ पे आपकी स्पीड फिर जो है ना एक टाइम पे जाके रुक जाती है। इसलिए आप जो है नए पैराग्राफ करें। आपको पैराग्राफ चाहिए हो तो वो भी आप हमसे रब्ता करें। डिस्क्रिप्शन में मैं नंबर दे दूंगा, व्हाट्सअप करें, कॉल ना किया करें, क्योंकि स्टूडेंट जो है वो कॉल्स करते रहते हैं। आपको कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए, नोट्स चाहिए हो या कुछ भी चाहिए हो तो आपने सिर्फ एक मैसेज कर देना है व्हाट्सअप पे, वो नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आगे जैसे जैसे जो है इसकी अपडेट आएगी आपको इसी चैनल पर मिलती रहेगी। एक बात याद रखना कि आपकी जो टाइपिंग है ना, आपके पास अभी भी इस टाइम भी 1 मंथ का टाइम है। मतलब अगर शेड्यूल हो भी जाता है तो फिर भी अंदर जो है 12-15 दिन आपको मिल जाते हैं। इसलिए आपके पास 1 महीने का टाइम है। इस टाइम को आप यूटिलाइज करें और फुल मेहनत करें, क्योंकि आपके हाथ में ये जॉब है। आप शॉर्ट लिस्ट हो चुके हो, अब फर्दर आपका टाइपिंग है, टाइपिंग के पास इंटरव्यू हो जाएगा और ये फाइनल सिलेक्शन इसकी जो है ना मार्च अप्रैल में जाके होगी। ये तकरीबन 3-4 मंथ इसको लग जाएंगे। इस प्रोसेस तमाम का जो प्रोसेस है ना इसको 3 से 4 महीने लग जाएंगे। इसलिए हौसले से काम लेना है, नमाज पढ़नी है, अल्लाह पाक को याद करना है और अपनी मेहनत पे यकीन रखना है, अल्लाह ताला पे यकीन रखना है। हमारी दुआएं आपके साथ हैं। आप वीडियो को लाइक कर दें। आप जो हमारे लिए कर सकते हैं वो यही है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। इंशाल्लाह नेक्स्ट एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ आपके सामने हाजिर होंगे। दुआओं में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।